चैन टाइट किस तरह से किया जाता है ये आपको मैं लाइव दिखाता हूँ। अभी चैन में ऑयल डाला जा रहा है। चैन सूख जाने के कारण आपका चैन स्पॉकेट चला जाता है, क्योंकि वो सही से काम नहीं करता है, जिसके कारण जल्दी चैन स्पॉकेट ख़त्म हो जाता है, ख़राब हो जाता है। अभी चैन को टाइट करेंगे मिस्टर राजू। ये देखिए चैन टाइट किया जा रहा है। यहाँ पे बड़ा रिस्की है, हम लोग रोड पे ही कर रहे हैं, आप लोग ऐसा ना करें। ये देखिए गाड़ी भी आ रहा है, पल्सर बाइक है। इधर काम हो रहा है, अभी ये सब गाड़ी का भी काम होगा। यहाँ पे पेंडिंग गाड़ी रखा हुआ है। ये देखिए इधर इधर क्लच प्लेट सेट हो रहा है। ये देखिए गाड़ी में किस तरह से क्लच प्लेट होता है, मैं दिखा रहा हूँ। अभी ये क्लच प्लेट सेट करेंगे मिस्टर ललन, मैकेनिक मिस्टर ललन। काफ़ी गर्म है यहाँ पे, ये देखिए। डायमंड बाइक जोन में ये हो रहा है। थैंक यू व्यूअर्स, फिर लेके आते हैं नेक्स्ट वीडियो आप लोग के लिए। तब तक बने रहें हमारे चैनल पे, एंड प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर दें। थैंक यू।